रिएक्शन देखो भाई। सॉरी सॉरी ये तूने क्या कर दिया? मैंने देखा नहीं यार। तो इतना जोर से क्यों? अरे मैं तो ऐसे रिएक्शन लेने के लिए किया था। रिएक्शन मुझे परमिशन नहीं आ। अरे सॉरी यार मैडम जी, सॉरी सॉरी सॉरी। सॉरी क्यों? अभी मुझे दूध खरीद के दे, मुझे पता नहीं। यार क्या था उसमें? अरे उसमें क्या था, तुमको देखा नहीं क्या? यार मैंने लड़की का दूध गिरा दिया भाई। अरे घर पे मेहमान आया ना, उसको चाय बनाना। ठीक है कोई दिक्कत नहीं, मैं खरीद के दे रहा हूँ। ठीक है कोई दिक्कत। लोग अभी देख सकते हो मैंने ना यार लड़की का दूध गिरा दिया है। ये देखो भाई। लड़की का दूध का मतलब क्या? समझ रहे हो? समझ रहे हो? तुम्हारा ही तो दूध था ना। इसका दूध नहीं। तो फिर मार्केट से खरीद के वो अच्छा मार्केट से खरीदने वाला दूध। हाँ गाइस मैंने, हाँ तुम्हारा ही तो हुआ ना। बड़ा हरामी हो। लेके जाओ मुझको नया। मैंने थोड़ी बोला था गिराने के लिए, तुमने तो गिरा दिया। मैं भी थोड़ी बोला था मेरे साइड से। सो गाइस अभी देखो व्हाइट वाला दूध निकल रहा है यहाँ से। ऐसे थोड़ी होता है, दूध खरीद के दो। अभी दूध तो है तुम्हारे पास।